आप सभी को नमस्कार। मैं अब फिर से लेकर आया हूँ वीडियो जो क्रोनिक डिजीज होता है, जो क्रोनिक खांसी होता है, जिसको ब्रोंकाइटिस लगभग उसको बोलते हैं। जैसे ज़्यादा कर के धीरे धीरे खांसी जैसे ही शुरू होता है और धीरे धीरे करके जकड़ लेता है। जैसे ही चेस्ट में धीरे धीरे दुखन शुरू हो जाती है और धीरे धीरे खांसी बना रहता है। ऑटोमेटिक अगर खांसी लगातार बना रहता है, जिससे सांसों की गति में थोड़ा दिक्कत आ जाती है और ये प्रॉब्लम धीरे धीरे लगातार बना रहता है। ये खास करके बूढ़े पशुओं में हुआ करता है। जैसे कि 5 से 7 बार बच्चा देने के बाद अगर पशु को ऐसा प्रॉब्लम आता है तो ये ज़्यादा करके देखने को मिलता है कि ज़्यादा करके जो स्ट्रॉन्ग करके पशु नहीं रहता है, जो कमज़ोर वीकनेस फील करता है पशु, उसको अगर ये खांसी अगर हो जाती है तो उसको बहुत ही कठिनाई होती है। तो उसमें हम लोग कौन सी मेडिसिन देंगे और क्या साइन एंड सिम्टम उसके अंदर हो सकता है, और इसके बारे में हम आपको बता रहे हैं। पूरा वीडियो देखिएगा आप लोग, और पूरा वीडियो देखिएगा तो समझ में आएगा कि आपको कौन सा मेडिसिन देने से कैसे सिम्टम अगर आता है उसमें, और कौन से मेडिसिन देते हैं तो उसको राहत मिलेगी। तो पहला जो केस है, जैसे उसको ठंडी लग गया या किसी भी कारण से बेचैन रहता है पशु और खांसी बार बार आता है, रात को ज़्यादा रहता है और ठंडी के दिनों में है, तो उसमें हम आर्सेनिक एल्बम 200 में 20-20 बूंद करके लिक्विड फॉर्म में अगर 3 बार देते हैं तो बहुत ही बेटर रिजल्ट आएगा। साथ उसी प्रकार अगर ठंड लग गया और ज़्यादा करके कफ निकलता है, धीरे धीरे बीमारी बढ़ जाती है, ऐसा लगता है कि अब टीबी का पशु को टीबी हो गया है। टीबी आप जानते ही हैं, कफ ज़्यादा निकलता है, ब्लड भी आता है, अगर ज़्यादा दिनों से बना रहता है तो उसमें आप फास्फोरस को ले सकते हैं। और फास्फोरस 200 में दिन में 3 टाइम देते हैं 20-20 बूंद करके, तो बहुत ही बेटर रिजल्ट देखने को कई बार मिला है और बहुत मिलता है। उसके साथ ये ठंडी से ज़्यादा बढ़ता है। फास्फोरस का जो भी पशु है उसको ठंडी से ज़्यादा एलर्जी रहता है। जैसे ही थोड़ा हवा लग गया या कुछ भी दिक्कत हो गया तो वो बहुत ही प्रॉब्लम महसूस होगा उसको। अ, ठंडी से मतलब ज़्यादा दिक्कत है, और हॉट में वो ठीक रहेगा। ज़्यादा करके ये देखने को मिला है कि वो गर्मी में मतलब बहुत ही उसको रिलीफ मिलता है, खांसी नहीं रहता है। लेकिन जैसे ही ठंडी शुरू हुआ तो उसमें ज़्यादा करके बीमारी बढ़ा रहता है। और आर्सेनिक, यहाँ आर्सेनिक कट रहा है। आर्सेनिक में गर्मी से आराम मिलता है, गर्मी से आराम मिलता है और ठंडी में परेशानी बढ़ती है। ये दोनों है, लेकिन इसमें बेचैनी रहेगा। इसमें जो आर्सेनिक एल्बम का जो पेशेंट है वो ज़्यादा बेचैन रहेगा, और इसमें फास्फोरस का जो पेशेंट है उसमें बेचैनी ये नहीं रहेगी। ये सिम्टम थोड़ा सा आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि होम्योपैथिक सिम्टम पर आधारित है, लक्षण पर आधारित है। तो आप उसको लक्षण देखते हुए दवा दीजिएगा तो बहुत ही बेटर रिलीफ मिलेगा। अगर अचानक, अगर केस में कई बार देखने को ये भी मिलता है, जैसे कि बीमारी पूरा क्रोनिक है और धीरे धीरे बहुत ग्रसित हो गया है और बहुत ही अचानक कोई शव को लग गया या कोई भी दिक्कत एक बार सांस में प्रॉब्लम हो जाता है, तो उसमें एकोनाइट भी पॉलीमेडिक्रिस्ट के मेडिसिन है जो बहुत ही बेटर रिजल्ट दे देती है। तो उसमें आप एकोनाइट भी रखते हैं और अचानक सांस में प्रॉब्लम आ जाती है, अचानक दिक्कत आ जाती है, तो एकोनाइट 200 में दिन में 3 टाइम दें और बहुत ही बेटर रिजल्ट दे देती है। तो ये 3 मेडिसिन जो आप लोगों के सामने शेयर किया गया है, ये तीनों मेडिसिन बहुत ही बेटर रिजल्ट देती है। और ये 3 मेडिसिन आप लोग याद रखिए। इसका साइन एंड सिम्टम जो है वो जैसे ही सिम्टम उसका मिले तभी आप दें। जैसे उसका सिम्टम है बेचैनी और खांसी है, और सूखा खांसी और ढीली खांसी ज़्यादा दिन से लगातार बनी रहती है, तो उसमें आप मेडिसिन दे सकते हैं। फास्फोरस है तो फास्फोरस में ठंडी से ज़्यादा एलर्जी है, उसको थोड़ा सा भी ठंडी से उसको कफ बनना शुरू हो जाता है और ये दिक्कत हो जाता है, लेकिन उसमें बेचैनी नहीं रहती है, तो उसमें आप फास्फोरस दे सकते हैं।
ठीक उसी प्रकार एकोनाइट है, तो एकोनाइट अचानक हम अटैक, जैसे आप लोग एकोनाइट का यूज तो नहीं कर सकते हैं क्रोनिक में, लेकिन अगर वो शर्तें आपको यूज करना पड़े तो हम बात कर रहे हैं कि आप लोग यूज कर सकते हैं। और ये तीनों मेडिसिन को सेम वन मेडिसिन ही यूज करना है। आप सभी दर्शकों को फिर अगले वीडियो में हम मिलेंगे। आप सभी दर्शकों को नमस्कार।